ये तितली 3000 किलोमीटर तक का ट्रैवल करती है। यह है मोनार्च बटरफ्लाई, एक छोटा सा जीव, लेकिन इसका माइग्रेशन दुनिया के सबसे बड़े मैजिक में से एक है। हर साल ये तितलियां कनाडा और यूएसए से मैक्सिको तक उड़ती हैं। और सबसे हैरान करने वाली बात यह है कि इस सफर को एक नहीं बल्कि 4 पीढ़ियां मिलकर पूरा करती हैं। मतलब जो तितली आज उड़ान भरती है वो मैक्सिको नहीं पहुंचती, उसकी अगली जनरेशन उड़ती है, फिर अगली जनरेशन उड़ती है, फिर 4th जनरेशन जाकर मंजिल पर पहुंचती है। बटरफ्लाईज ये सब करती है सूरज की पोजीशन, अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड और अपने डीएनए में छुपे सीक्रेट्स के सहारे। नेचर को अंडर एस्टिमेट मत करना दो, क्योंकि इसके पास वो आंसर है जो हम सोच भी नहीं सकते।